Assalamualaikum guys, I hope that you are fine. I am fine too. So आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक ट्राइपॉड की, जो कि प्रोफेशनल ट्राइपॉड है। मतलब कि यूट्यूब के सेटअप में और मेरे सारी वीडियोस बनाने में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक प्रोफेशनल ट्राइपॉड है और उसका मॉडल नंबर है 3110। आपने भी शायद सुना होगा या देखा होगा ज़रा वीडियो पे या वैसे भी। तो ये मैंने ऑर्डर की थी, तो अब मुझे ऑर्डर आ चुका है, आज डिलीवर हो चुका है। तो अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करने चलते हैं और देखते हैं कि कैसी है। तो अब हम अनबॉक्सिंग करने के लिए आ चुके हैं और ये वो पैकेज जो मुझे दराज रुपये से रिसीव हुआ है आज। पर उससे पहले मैं बता दूँ, अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी जिसमें मैंने अनबॉक्सिंग की थी इस वॉच की, तो वो जाके ज़रूर देखिएगा, काफ़ी अच्छी वॉच है। तो अब अनबॉक्सिंग करते हैं। उससे पहले मैं आपको उसकी प्राइस दिखा दूँ। 500 रुपीज़ की है, जबकि अगर आप कहीं मार्केट वगैरह पे जाएँ तो वहाँ पे आपको 650, 700 या 750 इस प्राइस रेंज में मिलती है। और उसके बाद आपको मोबाइल होल्डर भी नहीं होता, उसके बाद मुझे मोबाइल होल्डर फ्री मिला है। तो आप इसके प्राइस देख सकते हैं। प्राइस है रुपीज़ 500, कैश ऑन डिलीवरी 500। तो अब हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। काफ़ी अच्छी तरह बैठता है। अब ये है हमारा बॉक्स जो खुल चुका है और इसके अंदर एक यही बॉक्स है, यही इसका कंटेंट है जो भी है। और साथ बाकी देख सकते हैं बॉक्स में कुछ नहीं है, तो बॉक्स को करते हैं साइड पे। और ये है इधर सेलर का अपना व्हाट्सएप नंबर, सजेशन और कम्प्लीमेंट्स के लिए। बाकी ये इसकी मेन पिक्चर बनी हुई है और इधर की कुछ स्पेसिफिकेशन है। ट्राइपॉड 3110, जैसे कि मैंने आपको इसका मॉडल नंबर बताया था। 3-way head, built-in level 4 section aluminum legs और quick lever lock। So अब मतलब बॉक्स काफ़ी सही आ रहा है, मतलब कोई डैमेज वगैरह नहीं है। सबसे पहले शुरू में मोबाइल होल्डर अलग से पड़ा हुआ है, ये मैंने होता है इसको, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल सही है। ये है हमारी ट्राइपॉड बेसिकली, और ये इस बैग के अंदर है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, मतलब कि एक अच्छे तरीके से पैक की गई है। ये बेसिकली ट्राइपॉड। अब इसमें आपको सब कुछ बताता हूँ। इसकी ये लेग्स है सारी। तो अब ये हमारी ट्राइपॉड, जैसे कि मैं आपको दिखा चुका हूँ, इसकी 3 एल्युमिनियम लेग्स हैं। ये टोटली एल्युमिनियम की बनी है। इसका वेट 420 ग्राम्स है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ उसको, मतलब जो इसका मैक्सिमम साइज है वो ये हर साइड से खोल जाती है। इसके लॉक्स हैं जिनको हम इससे करके बंद खोल सकते हैं। इस साइड वाले भी खोल लेते हैं, साइड वाले भी। मतलब आपने देखा था जिस टाइम ये बैग थी उस टाइम इसका साइज क्या था और अब इसका साइज क्या हो चुका है। तो ये काफ़ी बड़ी हो चुकी है, पर अभी भी ये अपने मैक्सिमम साइज नहीं है। मैं इसका मैक्सिमम साइज करता हूँ और ये हो चुका है इसका मैक्सिमम साइज। मतलब ये इसका मैक्सिमम साइज है। और यहाँ से ये इसके कुछ ऐसे करके लॉक्स बने हुए हैं, इनकी मदद से ये है इसको इस तरफ मूव करने के लिए। और बाकी इसको मैं इस तरह, मतलब तकरीबन 360 के एंगल पे मैं इसको, हर एंगल पे इसको मैं मूव कर सकता हूँ। और साइड पे ये लॉक है और ये इसलिए है कि मैं कैमरे की पोजीशन चेंज करना चाहूँ। और ये जो आप दरम्यान में एक फ्लूइड टाइप देख रहे हैं ग्रीन कलर का, ये जो है ये बेसिकली है लेवलर। और आप ये देखिए, ये ऊपर से होकर देखिए, ये जो लेवलर है इसको आप देख सकते हैं। और जिस टाइम मैं इस तरह करता हूँ, इसका मतलब ये जो बबल बिल्कुल मिडल में आ जाए, इसका मतलब ये है कि ये इस टाइम फुल लेवल पे है, मतलब ये बिल्कुल सीधी है। बाकी आपको दिखाया था और अब मैं आपको मोबाइल होल्डर के साथ अटैच करके दिखा देता हूँ। ये हमारा मोबाइल होल्डर और ये हम अटैच कर लेते हैं जिस तरीके से। यहाँ पर नीचे से इसको अटैच कर लें, पूरी तरह टाइट हो जाए। उसके बाद आप इसको यहाँ से चाहे यहाँ से बंद कर लें, ताकि ये पूरा जिससे मैंने आपको दिखाया था ये पूरा मूव करती है। बिल्कुल एक प्रोफेशनल ट्राइपॉड की तरह है, मतलब बिल्कुल सही है। जब आपसे जो जितने भी वीडियोस आएंगी वो सब मैं दूसरी है, उसके लिए
बल्कि मैं इस ट्राइपॉड पे शूट किया करूँगा। तो अब ऐसे ही देखते हैं कि इसको दोबारा मतलब बंद करना भी कितना आसान है। देखिए ऐसे ही इसको और like 70 इसी तरह मतलब इसको वापस बंद करना वापस छोटी करना नहीं काफी आसान है। तो ये बंद हो चुका है टोटली मतलब अब ये ऐसे बंद हो चुके हैं टोटल। बाकी इसको आप वापस बैग में रख लें। तो मुझे तो ये काफ़ी अच्छी लगी है इस प्राइस में, क्योंकि अगर आप मार्केट से कहीं से खरीदते हैं तो वो काफ़ी महंगी मिलती है। तो वीडियो एंड करते हैं। ये जो अभी मैं वीडियो अपने लास्ट में शूट कर रहा हूँ ये मैं इस ट्राइपॉड के ऊपर मोबाइल सेट करके कर रहा हूँ। तो अब इसी ट्राइपॉड से मैं ज़्यादातर वीडियोस बनाया करूँगा। मुझे तो ये काफ़ी अच्छी लगी है, क्योंकि अगर हम मार्केट से बाई करें, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, तो ये इससे महंगी मिलती है। मोबाइल होल्डर भी आपको अलग से लेना पड़ता है। क्वालिटी मुझे ऑलमोस्ट सेम लगी है। मैंने काफ़ी जगहों से इसका पता किया था पर क्वालिटी मुझे इसकी सेम लगी है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप भी अगर आप चाहेंगे तो आप ज़रूर बाई कीजिएगा। और वैसे भी ये जो मतलब अभी जिन्होंने नए नए यूट्यूब पे चैनल स्टार्ट किए हैं उनके लिए इस प्राइस में ये ट्राइपॉड बेस्ट है हर लिहाज से। तो आप वीडियो का एंड करते हैं। So if you like this video, please like, subscribe and share and also turn the bell icon on. So take care.